मैंने तुम्हें खाना दिया ना? मैं तुम्हें खाना देती हूँ ना, पानी पली करती हूँ ना, फिर भी तुम काटते हो मेरे को। गंदी बात है ना? काटोगे? आजा। नहीं मतलब बंद करो। क्या है? सनफ्लावर सीड दो, क्योंकि और कुछ नहीं खा रहा है। सनफ्लावर सीड दो। कैसा है वो? अकेले उड़ के आया। अकेले उड़ के आया। वो एक्चुअली बहुत दिन से सोच रहे कि क्या हो गया। सनफ्लावर सीड दो। अफ्रीकन ग्रे पैरट काट लेगा हाथ पे नहीं आता ना अभी? नहीं, अगर में आते कंधे में बैठते हैं। ले लो। गुस्सा मत कर यार, गुस्सा मत। हाँ। गिर गया। और रात के लोग ऐसे कभी कभी आवाज नहीं करते यार लोग। इसको लगा कि ऊपर में ही ज्यादा खाना मिल रहा है, इसलिए ये भाई तो ये लोग का क्या स्टाइल है, सोचो तोड़ के अंदर से निकालने का। ये वो बर्जी भी ऐसे ही करते हैं, वो भी अंदर कट करके सब ये लो ससा। अच्छा हाँ, इसका एक हाथ बंद है ना। अभी वो कुछ आलू खिलाने वाला है। ये तो आप इनको रोज नहीं देते हैं। थोड़ा थोड़े से ही देते थे, 10-15 एक दिन में एक को बस। हाँ दे रहा हूँ। अफ्रीका कंगो है पूरा, बहुत साइज बड़ा है। इनका 2 वैरायटीज आता है। हाँ, ये कंगो वाला वैरायटी है और ये लोग टॉकिंग करते हैं। एंड वर्ल्ड का जो है ना इंटेलिजेंट बर्ड में से एक है ये बहुत इंटेलिजेंट है। अच्छा, आपको बर्ड का शौक कहाँ से? कोई अपने घर में ये सब रखे हुआ? ये वाइफ से। लूड़ा बिल्डर्स को नाम सुना होगा बोलने में? लूड़ा बिल्डर्स, हाँ नाम सुना। उनका एक ये ककाटू होगा। हाँ, इसलिए ऐसे मत दो, सिंगल दो। नहीं, काटा नहीं। हाँ, थोड़ा सा पकड़ा, सिंगल लेगा। उनका एक भिवंडी में हाँ कुछ एक रिसोर्ट है। अच्छा ओके। उसमें उन्होंने सब रखे। ये नहीं है उसमें, वो एक इस मतलब ऐसे ही एक व्हाइट कलर के आते हैं इंडियन थोड़े से। मका नहीं, मका तो ब्लू वाले बड़े हो गए। अच्छा, कोकाटू हो गए। कोकाटू। हाँ, कोकाटू।
सिटी में तो शायद कॉकटू और आपके जो सन कॉर्नियर है ना उधर बाहर वो है चार ऐसे कैसे